رب اشرح لي صدري ويسر لي امري ولو قال من لساني يفقهوا قولي. तो आज प्रेजेंटेशन दे दे है और अभी डॉक्टर मोहम्मद अली ने बड़ी अच्छी प्रेजेंटेशन दी, मुझे बड़ा अच्छा लगा, बड़ा अच्छा उन्होंने उसको ब्रीफ किया। और अभी स्टूडेंट्स हैं और ये माशाल्लाह डेफिनेटली अच्छे रिजल्ट देंगे फ्यूचर में। देखें आप जो चीज भी जिस पे मेहनत करें, आप जिस पे कुछ तवज्जो दें, डेफिनेटली अल्लाह ताला ने इंसान को ऐसा जेहन दिया हुआ है कि वो जो चीज भी समझना चाहे समझ सकता है, ठीक है। लेकिन शर्त यह है कि उसके लिए आपको जो है बाअदब होना चाहिए, आपको कंसंट्रेशन आपकी होनी चाहिए और आप उसके लिए जस्तजू करें, रब्बे जदीर में आपको बताया हुआ है। तो अब मैं दोबारा दावा दे रहा हूँ डॉक्टर जुनेद जी। डॉक्टर जुनेद वेलकम, प्लीज स्टार्ट, गो अहेड जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, माय नेम इज जुनेद अहसन, I am student of DVM final semester from University of Poonchravla Court. I start my presentation. Ventilation, basically ventilation is derived a word from vents. What is vents? Vents is an opening which is made for crossing of air, which is opening made for light passing for sound purpose. So it is derived from vents. So what is ventilation? Ventilation is provision of clean and fresh air and removal of used or false air from an specific closed area. इसमें आप जो है वो ऑक्सीजन, प्रॉपर लेवल ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, फ्रेश एयर प्रोवाइड करते हैं एक महसूस एरिया में, और वहाँ से आप जो यूज्ड एयर है उसको निकालते हैं। तो इसका पर्पज़ क्या होता है वेंटिलेशन का, किस मकसद के लिए की जाती है ये? हम कंट्रोल शेड के वाले से बात कर रहे हैं, तो कंट्रोल शेड में इसका मकसद क्या होता है? इट इज परफॉर्म्ड फॉर द रिमूवल ऑफ टॉक्सिक गैसेस सच एज अमोनिया, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड। इट इज आल्सो यूज्ड फॉर द रिमूवल ऑफ डस्ट फ्रॉम शेड, इन शेड व्हिच इज डस्ट व्हिच इज प्रोड्यूस्ड इन शेड। इट इज परफॉर्म्ड टू मेंटेन टेम्परेचर, ए स्पेसिफिक टेम्परेचर लेवल इन अ कंट्रोल शेड। It is also used to maintain a specific humidity level, moisture level. It is also performed for the optimum growth of birds in a shed, a condition in which bird can grow fully. It is also used to keep a sufficient level of oxygen in shed. These are the purpose of ventilation. So now I want to discuss what is thing on which ventilation based. Ventilation is based upon two things, negative pressure and positive pressure. Ventilation which is performed in control shed, it is based on negative pressure, a pressure which is built, which is built by the tunnel fans, is negative pressure. So due to this negative pressure, airs come from outside through tunnel fan, tunnel pads, cooling pads, and vents. Second is positive pressure. Positive pressure is used in natural ventilation, which is in open shed or semi-controlled sheds. Now, I want to discuss about what is mode of ventilation. There are three modes or types of ventilation. One is minimum ventilation. Ventilation which is provided when outside temperature is too low and we want to maintain inside temperature a specific level. It is provided in winter season when especially in brooding age. Minimum ventilation is a timer based ventilation. It is based on timer. It's after specific timer, it is provided and then it is closed. It is also used in high cold areas where there is a high ice and temperature is too low. Another mode is tunnel ventilation. Ventilation which is provided in summer season, when there is too hot.
इन दिस कूलिंग पैड्स आर यूज्ड फॉर द वेंटिलेशन टू मेंटेन एडिक्वेट लेवल ऑफ कूलिंग इन द शेड. And let me know that what is the between timer ventilation and tunnel ventilation? Sir, please repeat the question. What mode is between timer ventilation, minimum ventilation, and tunnel ventilation? You forget, I think, one mode you forget. Yes, sir. Sir, this mode is transitional ventilation. Side mode and transitional ventilation. Yes. Okay. Yes, sir. Sir, now you want to discuss about transitional ventilation. Ventilation which is provided by vents and cooling pads. Both are used according to situation of weather, season. This ventilation is used. When there is a fluctuation of temperature and there is confusion about and temperature by cooling pan vents and sometime by use of both things, we use this kind of ventilation. Sir, another thing which is advanced advanced delay technique. This is technique in which one inlet is 10% open and one is 20% closed, or one vent is closed or one vent is smaller open. It is used during minimum ventilation or in winter season, or in those areas where there is temperature is too low, which goes in minus minus, and there is temperature cannot be controlled. Mostly it is used in Europe. Now I want to discuss about chill factor. What is chill factor? Chill factor is basically it is the chilling effect which is felt by chicks, especially the old chicks, younger chicks at the start age, due to air speed which is produced especially by tunnel cooling pads, which is due to air flow in horizontal direction. There are two situations. At the speed of 1 meter per second, 3 degree less temperature is felt by older birds than original temperature. And another thing is, at 1 meter per second air speed, 8 degree less temperature, 8 degree less temperature is felt by younger chicks than original temperature. It means the younger chicks chilling factor is felt more by younger chicks than older chicks. Now I want to discuss about humidity. How to control humidity, especially in rainy seasons when temperature is too high and humidity is too high. In this situation, we increase the air velocity by the putting of air deflectors or curtains at the level of 7 feet from ground. In this way, we increase there is high temperature. We also, sir, ab theek aa rahi hai ji? Thodi si aap jagah change kare, I think aapki signal ka problem hai. I think there is something problem, you know, if you're speaking or writing, that's working problem. Ji sir aap theek aa rahi hai awaaz meri? Yes, accurate. Yes, sir. So now I want to discuss about the number of, how to calculate number of fans. When we are going to build a control shed, then how we calculate the number of fans? We calculate and dividing by fan capacity, fan CFM. In this way, we calculate number of fans when we want to build a control shed. And when we have birds in our control shed, then how we calculate the number of fans? In this way, there are two types of ventilation.
One is minimization, and one is amplitude. So we the number by zero. जी सर आवाज आ रही है मेरी जी? आप kindly आप थोड़ा सा अपना जो है ना वो speed of your speed को भी कम करें. आप अपना जो है ना वो आपकी आपकी बेटर आपकी परफॉर्मेंस नजर आएगी हमें. जी सर क्या आप मेरी आवाज आ रही है क्लियर सर आपको? यस दैट्स द वे. जी सर. सर मैं कह रहा था कि वेंटिलेशन जो हमने वो दो तरह की होती है, एक मिनिमम और एक मैक्सिमम जिसमें टनल वगैरह में होती है. तो जो मिनिमम है वो हमने कैलकुलेट किस तरह करनी है? हमने नंबर ऑफ बर्ड्स को मल्टीप्लाई करना है जो उसका वेट है एक बर्ड का उसके साथ, फिर उसको हमने 0.5 जो CFM एक बर्ड की रिक्वायरमेंट है CFM इन मिनिमम वेंटिलेशन उससे मल्टीप्लाई करके फिर उसको हमने डिवाइड करना है फैन की CFM से. इस तरह हम मिनिमम वेंटिलेशन निकालते हैं. फिर इम्यूनिटी वेंटिलेशन जो हम विंटर में निकालते हैं, लेकिन समर की वेंटिलेशन जो है वो हमने निकालनी होती है. उसको हमने नंबर ऑफ बर्ड्स को हमें मल्टीप्लाई करना है उनके वेट से, फिर उसको हमने 5 CFM जो है पर बर्ड रिक्वायर होती है इन समर इन व्हेन टनल मिनिमम वेंटिलेशन. दिस इज अ मिनिमम वेंटिलेशन रेट. जी राइट राइट. फिर हमने डिवाइड कर देना उसको फैन CFM से. और सर नंबर ऑफ फैंस निकालने का एक और भी है कि आपने जो क्रॉस सेक्शन है उसको आपने उसमें हाइट और विड्थ उसको मल्टीप्लाई करके क्रॉस सेक्शन निकलता है उसको आपने मल्टीप्लाई करना है जो हमें एक शेड में टोटल CFM रिक्वायर होती है जो 200 से 600 फीट जो है वो पर मिनट रिक्वायर होती है उसको आपने मल्टीप्लाई करके अपने फैन कैपेसिटी से डिवाइड कर देना है. सर क्या मुझे आप सुन सकते हैं मेरी आवाज आ रही है आपको? यस एब्सोल्युटली. जी सर. और सर ये जो फैंस होते हैं अगर आपने मिसाल के तौर पे अगर आपने एडजस्ट किए हुए हैं एक टेम्परेचर पे तो आपने कूलिंग पैड्स को उनसे एक डिग्री या एक डिग्री से अबव सेटिंग करनी है. अगर आपने फैंस को 28 डिग्री पे सेट किया हुआ है तो आपने उसको 29 पे सेट करना है कूलिंग पैड्स को. और जब कूलिंग पैड्स जब रनिंग हों तो आपने वेंट्स को क्लोज करना है ताकि जो चिलिंग इफेक्ट है वो बहुत ही अच्छे तरीके से पैदा हो और बर्ड्स को जो है वो गर्मी ना लगे और वो उसकी रीडिंग बहुत अच्छी हो. सर इट इज ऑल अबाउट माय प्रेजेंटेशन. जुनैद हैज सम वेल डन. यू डिड वेल डन जॉब. मैंने कही थी आप माशाल्लाह बड़ी अच्छी प्रेजेंटेशन आपकी. बस आप ये है कि आपकी जो है आपकी जो स्पीड थी वो स्पीड थोड़ी सी आप उसको कम कर लें आप बहुत अच्छी प्रेजेंट कर लेंगे. एक्चुअली प्रेजेंटेशन करवाने का हमारा जो है उसका एक जो है जो वाकिज है वजह उसकी यही है कि हम आपको प्रेजेंटर भी बनाना चाहते हैं. अपना प्रेजेंटर जो हम आपको एजुकेशन दे रहे हैं उसकी जब आप प्रेजेंट करें तो हमें पता हो कि आप किस तरह प्रेजेंट करते हैं और फिर हम आपको बताएं कि आपने कहाँ कहाँ आपके हैं. तो ये सब के लिए ये सिर्फ जुनैद आपके लिए नहीं है ये सब के लिए है कि प्रेजेंट जब आप प्रेजेंटेशन पे जाते हैं देखिए इसकी स्किल्स आपको होनी चाहिए. सबसे पहले तो आपके पास जिस्ट होने चाहिए पॉइंट्स होने चाहिए बुलेट पॉइंट्स होने चाहिए ठीक है ना. और आप जो आपका जो है जो आपके मीडिया है जो भी मीडिया है आपका तो आपने अगर फोर पॉइंट में स्लाइड्स बनाई है तो उसके नीचे भी आप जो है अपने पॉइंट्स जो है अपनी हेडिंग्स अपने छोटे से खास उसकी टिप्स आप लिख सकते हैं जो आपको स्लाइड भी नजर नहीं आती. और दूसरा ये है कि आप आपकी जो वॉइस है वॉइस आपकी ना बहुत स्लो हो ना बहुत हाई हो और स्पीड भी उसकी जो है देखिए लिमिट है हर चीज की एक लिमिट है ना. तो आपकी स्पीड भी ऐसी हो कि आपको जो सुन रहे हैं वो त्वचा से सुन सकें ठीक है. और उसमें ये है कि ये आप चीजें आपने देखनी होती है. उसके बाद फिर आपकी बॉडी लैंग्वेज होती है आपकी बॉडी लैंग्वेज जो होती है वो अट्रैक्ट करी होती है आपके जितने भी ऑडियंस होती है उसको
तो ये चीजें, और फिर ये है कि मेन जो चीज है कि आप वो चीज बयान करें जिसका आपका आउटपुट का बैकग्राउंड आपको पता हो, क्योंकि जब आफ्टर क्योर ए सेशन होता है उसमें। अच्छा दूसरा ये होता है, मैं आपको बताऊं, यहाँ पे लोग बहुत ज्यादा डरते भी हैं प्रेजेंटेशन में कि यार लोग सवाल कर देंगे, तो बात ये है कि आप बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड कहें। कुछ सवाल ऐसे होते हैं कि उनको आप समझा नहीं सकते, उन्हें कहें कि मैं आप मुझे ईमेल दे दें। मैंने आपने देखा होगा पीछे अभी स्कोप की दो प्रेजेंटेशन हुई है, मैंने उनको क्वेश्चन किया, तो उन्होंने मुझे कहा कि मुझे आज उन्होंने ईमेल किया है और उन्होंने मुझे कहा कि आप हमें ईमेल दे दें, हम आपको जो है रिप्लाई कर देंगे। तो ये टेक्निक है इसकी। और दूसरा ये होता है कि देखें आपको जो सवाल अगर नहीं भी आता तो इट डजंट मैटर, आप देखें हाल लाल तो कोई नहीं, हाल लाल तो सिर्फ एक अल्लाह पाक की जात है, तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। अगर आप कोई ऐसी क्वेश्चन पूछ रहे हैं, आपने कहा भाई फॉर अ टाइम बीइंग मे बी आई फॉरगेट इट आई मिस्ड इट, तो आप मुझे अपना ईमेल दे दें, कॉन्टेक्ट नंबर दे दें, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। तो ये चीज होती है। वेल डन, थैंक यू वेरी मच, यू डिड वेरी वेल डन जॉब एंड